फ्रेंड्स, आइए आज हम शिक्षा मनोविज्ञान के अंतर्गत बुद्धि क्या है, साथ ही बुद्धि की प्रकृति, सिद्धांत एवं मापन के विषय में चर्चा करते हैं। आइए आगे बुद्धि का मीनिंग को समझते हैं। सबसे पहले बुद्धि किस प्रकार हमें अन्य से भिन्न करती है, यह समझें कि पशुओं की तुलना में मनुष्य को कई ज्ञानात्मक योग्यताओं से संपन्न माना जाता है, जो उसे विवेकशील प्राणी बनाती है। मनुष्य क्या-क्या कर सकता है? तो वह तर्क कर सकता है, भेद कर सकता है, समझ सकता है, साथ ही साथ वह नई स्थिति का सामना भी कर सकता है। इन्हीं विभिन्नताओं के कारण मनोविज्ञान में इसे बुद्धि कहा जाता है। प्राचीन भारत में महान ऋषि इसे विवेक कहते थे। अतः बुद्धि में व्यक्ति की मानसिक एवं ज्ञानात्मक योग्यताएं सम्मिलित होती है, जो उसे जीवन की वास्तविक समस्याओं को सुलझाने में सहायता देती है और उसके आनंदपूर्वक एवं संतुष्ट जीवन यापन में सहायक भी होती है। बुद्धि की परिभाषा कई मनोवैज्ञानिकों ने दिए हैं। कुछ परिभाषाओं की चर्चा यहाँ करते हैं हम अभी। सबसे पहले वुडवर्थ एंड मार्कविश के अनुसार बुद्धि का अर्थ है प्रतिभा का प्रयोग करना। किसी स्थिति का सामना करने या किसी कार्य को करने के लिए प्रतिभात्मक योग्यता का प्रयोग बुद्धि कहलाती है। दूसरा है स्टर्न के अनुसार, इन्होंने बोला था कि जीवन की नई समस्याओं एवं स्थितियों के अनुसार अपने आप को ढालने की सामान्य मानसिक योग्यता बुद्धि कहलाती है। फिर है टर्मेन के अनुसार, उन्होंने कहा कि व्यक्ति जिस अनुपात में अमूर्त चिंतन करता है, उसी अनुपात में वह बुद्धिमान कहलाता है। आगे है वेस्लर के अनुसार, वेस्लर ने बुद्धि के बारे में क्या कहा था? तो बुद्धि व्यक्ति की वह संयुक्त और समग्र क्षमता है जिसके द्वारा वह उद्देश्यपूर्ण कार्य करता है, विवेकपूर्ण चिंतन करता है और अपने वातावरण का प्रभावशाली ढंग से सामना भी करता है। उपर्युक्त परिभाषाओं से कुछ इस प्रकार की बातें हम समझ सकते हैं कि बुद्धि क्या है। सबसे पहले बुद्धि सीखने की योग्यता है, फिर बुद्धि चिंतन करने की योग्यता है, यह नवीन स्थितियों में समायोजन की योग्यता है। साथ ही साथ बुद्धि एक ऐसा तत्व है जो सभी मानसिक योग्यताओं में सामान्य रूप से विद्यमान होता है। बुद्धि के अर्थ को समझने के बाद आगे हम जानते हैं बुद्धि के सिद्धांत, थ्योरीज ऑफ इंटेलिजेंस। बुद्धि के कई प्रकार के सिद्धांत बतलाए गए हैं। सबसे पहला सिद्धांत है एक कारक सिद्धांत, यूनिटरी थ्योरी। तो इस सिद्धांत के प्रतिपादन टर्मेन है। इस सिद्धांत के अनुसार बुद्धि में केवल एक प्रतिभात्मक क्षमता, इंटेलेक्चुअल कॉम्पिटेंसी सम्मिलित होती है, जो व्यक्ति की सभी क्रियाओं में विद्यमान होती है। यदि व्यक्ति में बुद्धि का भंडार है, तो वह उसे जीवन के किसी भी क्षेत्र में प्रयुक्त कर सकता है और सभी क्षेत्रों में एक जैसी सफलता प्राप्त भी कर सकता है। दूसरा है द्विकारक सिद्धांत, टू फैक्टर थ्योरी। इस सिद्धांत के प्रमुख समर्थक स्पीयरमैन थे। उनके अनुसार प्रत्येक प्रकार की क्रिया में एक सामान्य तत्व जी जनरल होता है, जो सभी बौद्धिक क्रियाओं में विद्यमान रहता है, और एक विशिष्ट तत्व होता है एस स्पेसिफिक, जो सभी क्रियाओं में विद्यमान नहीं रहता है। आइए इसे अब एग्जाम्पल के द्वारा समझते हैं। यदि व्यक्ति की हिंदी की योग्यता में कुछ तो उसकी सामान्य बुद्धि होती है, तो कुछ भाषा संबंधी विशिष्ट योग्यता भी हो सकती है। अर्थात यहाँ पे हमने लिखा G+S1। उसी प्रकार साइंस में उसकी योग्यता का कारण हो सकता है G+S2। इस प्रकार कई विशिष्ट योग्यताएं हो सकती है। जी तत्व न्यूनाधिक रूप से सभी विशिष्ट क्रियाओं में विद्यमान रहता है। यहाँ पे हमने लिखा G+S1, S2, S3, ये हमारी स्पेसिफिक चीज़ है जो बढ़ती चली जाएगी, और इक्वल टू A, जहाँ A हमें पूर्ण बुद्धि को प्रदर्शित कर रहा है। बुद्धि के सिद्धांत के अंतर्गत आगे के कारक की चर्चा करते हैं। आगे का कारक है बहुकारक सिद्धांत, मल्टी फैक्टर थ्योरी। तो मल्टी फैक्टर थ्योरी के समर्थक थॉर्नडाइक थे। इस सिद्धांत के अनुसार बुद्धि कई तत्वों का समूह होती है और
प्रत्येक तत्व में कोई सूक्ष्म योग्यता निहित भी होती है। गार्डनर मर्फी ने इस सिद्धांत के अनुसार बतलाया है कि एक क्षेत्र की प्रतिभा का दूसरे क्षेत्र की प्रतिभा के साथ एक निश्चित सकारात्मक संबंध होता है। आगे डिस्कस करते हैं ग्रुप तत्व सिद्धांत। इसके अंतर्गत जो तत्व सभी प्रतिभात्मक योग्यताओं में तो सामान्य नहीं होते, परंतु कई क्रियाओं में सामान्य होते हैं, उन्हें ग्रुप तत्व की संज्ञा दी गई है। इस सिद्धांत के समर्थकों में थर्स्टन का नाम मुख्य रूप से आता है। थर्स्टन के अनुसार मानसिक क्रियाओं के कई ग्रुप होते हैं, उनमें अपना एक प्रमुख तत्व भी होता है। आइए कुछ तत्व की चर्चा करें। सबसे पहला है अंक संबंधी तत्व, न्यूमेरिकल फैक्टर। अंकों से संबंधित हिसाब किताब को शीघ्र एवं शुद्ध रूप से करना। फिर है मौखिक तत्व, वर्बल फैक्टर। इसका संबंध शब्दों और विचारों के साथ होता है। फिर है स्मृति तत्व, मेमोरियल फैक्टर। मेमोरी फैक्टर के अंतर्गत जल्दी से याद करने की योग्यता होती है। फिर है शाब्दिक प्रभाव संबंधी तत्व। इसके अंतर्गत तेजी के साथ पृथक शब्दों पर सोचने की योग्यता होती है। फिर है निगमन तर्क तत्व। इसका संबंध चिंतन की निगमन प्रणाली से है। इंडक्टिव मेथड हो गया ये। फिर हमारा आता है आगमन तर्क तत्व, डिडक्टिव फैक्टर। यह चिंतन की आगमन क्रियाओं की से संबंधित होती है। फिर है प्रत्यक्षीकरण संबंधी तत्व। इसका संबंध प्रत्यक्षीकरण से होता है। फिर लास्ट में हमारा आता है समस्या समाधान संबंधी योग्यता तत्व, प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी फैक्टर। समस्याओं को हल करने की योग्यता से इसका संबंध होता है। थ्योरी ऑफ इंटेलिजेंस में आगे डिस्कस करेंगे प्रतिदर्श सिद्धांत। यह सिद्धांत G.H. थॉमसन के द्वारा सैम्पलिंग थ्योरी कहलाता है। इस सिद्धांत के अनुसार बुद्धि में कई स्वतंत्र तत्वों से बने हुए संयोग होते हैं। कोई विशिष्ट परीक्षण या विद्यालय संबंधी क्रिया में इनमें कुछ तत्व स्पष्ट रूप से दिखाई देने लगते हैं। यह भी हो सकता है कि दो या अधिक परीक्षाओं में एक ही प्रकार के तत्व दिखाई भी दे। आगे डिस्कस करेंगे बहुआयामी सिद्धांत, मल्टी डायमेंशनल थ्योरी। इसे गिलफोर्ड का बुद्धि संबंधी सिद्धांत और बुद्धि प्रतिमान भी कहा जाता है। उन्होंने अपने अध्ययन प्रयासों के द्वारा प्रतिपादित करने की चेष्टा की है कि हमारी किसी भी मानसिक प्रक्रिया अथवा बौद्धिक कार्य को तीन आधारभूत आयामों संक्रिया, ऑपरेशन, सूचना सामग्री या विषय वस्तु, कंटेंट तथा उत्पाद, प्रोडक्ट में बांटा जा सकता है। गिलफोर्ड ने अपने बुद्धि प्रतिमान में संक्रिया को उसके 5 विशिष्ट तत्वों, विषय वस्तु को 5 तथा उत्पाद को 6 विशिष्ट तत्वों में बांटने का प्रयास किया है और फिर इन विशिष्ट तत्वों या कारकों की अंतःक्रिया के माध्यम से बुद्धि को 5 × 5 × 6 = 150 तत्वों या कारकों की उपस्थिति का संकेत दिया है। गिलफोर्ड ने अपने उपरोक्त त्रिआयामी प्रतिमान के माध्यम से यह प्रदर्शित करने का प्रयत्न किया है कि किसी भी मानसिक व बौद्धिक कार्य को करने में प्रत्येक आयाम से संबंधित कम से कम एक तत्व या कारक की अवश्य ही जरूरत पड़ती है। बुद्धि के सिद्धांतों के बारे में जानने के बाद आगे कुछ कंक्लूजन इस प्रकार है। सबसे पहला क्या है? स्पीयरमैन द्वारा प्रतिपादित सामान्य तत्व जो सभी कार्यों में सामान्य रूप से विद्यमान होता है। दूसरा है ग्रुप तत्व जो विशिष्ट ग्रुप के कार्यों में विद्यमान होता है और विशिष्ट तत्व S1, S2 आदि जो अत्यंत विशिष्ट कार्यों में विद्यमान होता है। आगे डिस्कस करते हैं बुद्धि का मापन, मेजरमेंट ऑफ इंटेलिजेंस। बुद्धि परीक्षा से ही हम व्यक्ति की बुद्धि के संबंध में जान सकते हैं। बुद्धि को मापने के लिए मनोवैज्ञानिकों ने कई बुद्धि परीक्षाओं का निर्माण किया है। सबसे पहले बुद्धि परीक्षाओं को दो भाग में बांटा गया है। पहला है व्यक्तिगत परीक्षाएं, दूसरा है सामूहिक परीक्षाएं।
व्यक्तिगत परीक्षाओं के अंतर्गत भाषात्मक परीक्षाएं, दूसरा क्रियात्मक परीक्षाएं एवं भाषा रहित परीक्षाएं आती है। फिर आते हैं हम सामूहिक परीक्षा में। सामूहिक परीक्षाओं के अंतर्गत पहला होता है भाषात्मक परीक्षाएं और दूसरा है भाषा रहित परीक्षाएं। आगे इसको डिस्कस करेंगे। बुद्धि का मापन के अंतर्गत अब यह जानते हैं कि व्यक्तिगत परीक्षाएं इंडिविजुअल टेस्ट क्या होता है। इसके कुछ मुख्य बिंदु हैं। सबसे पहले इसे देखते हैं हम। यह परीक्षाएं व्यक्तिगत रूप से ली जाती है और इसमें भाषा का प्रयोग होता है। साथ ही साथ इसे स्टैनफोर्ड बिने परीक्षण भी कहते हैं। वास्तव में फ्रेंच मनोवैज्ञानिक अल्फ्रेड बिने बुद्धि परीक्षाओं का जन्मदाता है। 1916 में स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय के टरमेन ने इसका संशोधन किया और 1960 में तैयार किए गए परीक्षण को स्टैनफोर्ड बिने स्केल कहा जाता है। आइए साथ ही साथ यह जानें कि व्यक्तिगत परीक्षण की क्या-क्या विशेषताएं हैं। तो सबसे पहले यह एक समय में एक व्यक्ति की परीक्षा ली जाती है और छोटे बालकों के लिए अधिक उपयुक्त है। अधिक समय लगता है। परीक्षण परीक्षार्थी में निकट संबंध होता है। इसमें अधिक धन व्यय होता है। प्रश्नों की संख्या कम होती है और परीक्षणों की विश्वसनीयता व प्रामाणिकता अधिक होती है इसके अंतर्गत। सामूहिक परीक्षण के अंतर्गत एक समय में अधिक लोगों की परीक्षा बड़े बालकों व वयस्कों के लिए अधिक उपयुक्त होता है। यह सामान्य योग्यता का व्यक्ति इसे ले सकता है। इसमें समय कम लगता है। इसमें परीक्षण और परीक्षार्थी के बीच में निकट संबंध स्थापित नहीं होता है। केवल यह सामान्य अध्ययन कर सकता है। इसमें कम धन की आवश्यकता होती है। साथ ही साथ प्रश्नों की संख्या अधिक होती है। अतः ग्रुप टेस्ट यह परीक्षाएं एक साथ कुछ व्यक्तियों के समूह में ली जाती है और इसमें भाषा का प्रयोग अत्यंत आवश्यक होता है। आइए आगे डिस्कस करें मानसिक आयु तथा बुद्धि लब्धि की धारणा। कंसेप्ट ऑफ मेंटल एज एंड इंटेलिजेंट कोशेंट। मानसिक आयु का प्रयोग सबसे पहले बीने ने किया था। इसे एक एग्जाम्पल के द्वारा समझते हैं। माना कि एक परीक्षा में 100 प्रश्न है और परीक्षार्थियों की अधिकांश संख्या जिसकी आयु 13 वर्ष 6 महीने है। अगर परीक्षार्थी 48 प्रश्नों का ठीक उत्तर देने में सफल हो जाती है तो कोई भी व्यक्ति जिसकी वास्तविक आयु चाहे कितनी ही क्यों ना हो, जो 48 प्रश्नों के ठीक उत्तर दे सकता है, उसकी मानसिक आयु 13 वर्ष और 6 महीने ही होगी। नेक्स्ट है बुद्धि लब्धि, इंटेलिजेंस कोशेंट। तो जर्मन मनोवैज्ञानिक विलियम स्टर्न ने सबसे पहले इसका प्रयोग किया था। बाद में टरमेन ने भी इसका प्रयोग किया। स्टर्न के अनुसार यदि 8 वर्ष की आयु का बच्चा अगर 10 वर्ष की आयु के बच्चे के समान कार्य करता है तो वह अपनी आयु के औसत बच्चों से 10/8 अर्थात 1.25 लेवल अधिक बुद्धिमान होगा। इनके अनुसार व्यक्ति के मानसिक विकास को मापने के लिए मानसिक आयु और वास्तविक आयु का अनुपात बनाया है इन्होंने। साथ ही साथ इन्होंने बुद्धि लब्धि आईक्यू की संज्ञा प्रदान की है। इसके बारे में आगे और डिस्कस करेंगे हम। इस प्रकार देखते हैं कि बुद्धि लब्धि का क्या फॉर्मूला है। तो बुद्धि लब्धि का फॉर्मूला है मानसिक आयु MA बाई वास्तविक आयु CA इंटू 100। आगे डिस्कस करते हैं बुद्धि लब्धि का वर्गीकरण। स्टर्न द्वारा दिए गए बुद्धि लब्धि के सूत्र का प्रयोग करते हुए टरमेन ने अपने बुद्धि परीक्षणों के द्वारा बहुत से व्यक्तियों तथा बालकों की बुद्धि परीक्षाएं ली। उसने पाया कि बुद्धि की दृष्टि से व्यक्तियों तथा बालकों में बहुत अधिक विभिन्नताएं पाई जाती है। आइए हम भी जानें कि किस प्रकार की विभिन्नताएं होती है।
तो एक तरफ हमारा बुद्धि लब्धि है, दूसरी तरफ बुद्धिमत्ता का स्तर है, लेवल ऑफ इंटेलिजेंस। तो सबसे पहले 140 और उससे ऊपर तो वो प्रतिभाशाली, गिफ्टेड और जीनियस कहलाते हैं। 120 से 140 के बीच में बहुत अधिक प्रखर बुद्धि वाले होते हैं, वेरी सुपीरियर। 110 से 120 औसत से अधिक बुद्धि वाला, सुपीरियर। 90 से 110 के अंदर औसत या सामान्य बुद्धि वाला, नॉर्मल और एवरेज। 75 से 90 के बीच में सीमा पर या अल्प बुद्धि वाला, बॉर्डर लाइन एंड डल। 50 से 75 के बीच में मूर्ख होते हैं। फिर 25 से 50 के बीच में मूढ़ कहलाते हैं। फिर 25 से कम जो होते हैं वो महामूर्ख या जड़ बुद्धि कहलाते हैं। पीछे के स्लाइड में हमने जाना कि बुद्धि की प्रकृति, उसके सिद्धांत एवं मापन। आगे डिस्कस करेंगे एक्सपेरिमेंट ऑफ इंटेलिजेंस एग्जाम। तो इसके अंतर्गत है चुनाव के लिए। तो चुनाव किस प्रकार के होते हैं? फॉर द पर्पस ऑफ सिलेक्शन। तो इसके अंतर्गत है किसी विशिष्ट शिक्षण कोर्स में दाखिला, छात्रवृत्तियां निश्चित करना, कोई विशिष्ट उत्तरदायित्व सौंपने के लिए उम्मीदवार चुनना। फिर दूसरा है वर्गीकरण के लिए, फॉर द पर्पस ऑफ क्लासिफिकेशन। बुद्धि परीक्षाएं अध्यापक को विद्यार्थियों के वर्गीकरण, तीव्र बुद्धि, मंद बुद्धि, औसत आदि करने में सहायता देती है। फिर है उन्नति के लिए, फॉर द पर्पस ऑफ प्रमोशन। केवल शिक्षा क्षेत्र में ही नहीं बल्कि अन्य व्यावसायिक एवं सामाजिक स्थितियों में भी व्यक्तियों की उन्नति प्रदान करने के लिए बुद्धि परीक्षाएं उपयोगी सिद्ध हो सकती है। नेक्स्ट है हमारा है व्यक्ति की क्षमता जानने के लिए, फॉर नोइंग वंस पोटेंशियलिटी। बुद्धि परीक्षाएं व्यक्ति की क्षमताओं का ज्ञान कराने में सहायता देती है, जिससे किसी विशिष्ट क्षेत्र के व्यक्ति की सफलता की भविष्यवाणी करना संभव हो सकता है। फिर है हमारा निदानात्मक उद्देश्य के लिए, फॉर डायग्नोस्टिक पर्पस। बुद्धि परीक्षाओं की सहायता से प्रतिभा संपन्न, प्रतिभाहीन तथा मानसिक रूप से अवरुद्ध बच्चों को खोजा जा सकता है। आगे है अनुसंधान कार्य में सहायता, हेल्प्स इन रिसर्च वर्क। मनोवैज्ञानिक, सामाजिक तथा शिक्षा संबंधी अनुसंधान कार्य में बुद्धि परीक्षाएं अत्यंत उपयोगी सिद्ध हो सकती है। अब हम कंक्लूजन पे आते हैं। तो क्रो एंड क्रो के अनुसार इन परीक्षाओं में परिणाम परीक्षण स्थितियों में निहित कई तत्वों, बच्चों के पूर्व अनुभवों तथा अन्य कई अनुकूल एवं प्रतिकूल परिस्थितियों से प्रभावित होते हैं। अतः किसी शिक्षा प्रशासक या अध्यापक को केवल इन परीक्षा परिणामों को ही किसी व्यक्ति की सीखने संबंधी योग्यता के स्तर को मापने का साधन नहीं मानना चाहिए। हाय फ्रेंड्स, होप आपको हमारा ये वीडियो काफी पसंद आया होगा। प्लीज लाइक और शेयर करना ना भूलें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल बटन को जरूर प्रेस करें सो दैट आपको हमारा अपडेटेड एजुकेशन मटेरियल ऑनलाइन फ्री सबसे पहले मिले। आप अपनी मेहनत और हमारे एजुकेशन मटेरियल के द्वारा सीटेट, यूपीटेट, एचटेट और अदर स्टेट लेवल टीईटी एग्जामिनेशंस, बीएड एंट्रेंस एग्जामिनेशंस, बीएड के कोर्सेज में टीचर्स के एग्जामिनेशन जैसे केवीएस, डी ट्रिपल एस बी, नवोदय स्कूल, इन सभी के लिए तैयारी कर सकते हैं। देखते रहे हमारा चैनल और आप सभी को ऑल द बेस्ट आने वाले एग्जामिनेशंस के लिए।